है यहलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक मैं यूट्यूब चैनल कि इस बीटी कैसे हैं आप सभी आसा करती हूं फ्रेंड्स आप सब बहुत अच्छे होंगे अज आप लोग लिए एक वीडियो लेकर आई हूं और यह वीडियो है उनके जिनके इसकिन अनिवन हो जाता है या इसकिन से आपके ग्लो चली गई है और अगर कोई अच्छा साब होम रेमेडी ट्राइ कर रहे हैं तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा और अगर यह वीडियो आप लोगों को पसंद आता है तो इस होम रेमेडी को ट्राइज जरूर करना तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमें चाहि यह एक चमच मुलतानी मिट्टी यह चमच पूरी भरी हुई चमच होनी चाहिए हमें मुलतानी मिट्टी चाहिए अब इस मुलतानी मिट्टी को मैं क्या करूंगे फ्रेंड्स की इसको हम फैक बना लेंगे इस तरीके से अच्छे से मिक्स करेंगे और फ्रेंट से यकीन मानना अगर आप लोग के फेस पे कोई ग्लो नहीं आता है इसकी अनिवन हो रही है तो इस फेस पेक को अगर आप लगा लेते हैं तो आपको अपना फेस बहुत ही अच्छा ब्राइट फील होगा और डेली इसे यूज करें तो काफी अच्छा रिजल्ट आता है इसका सबसे पहले मैं क्या करूंगी स्थीके से मैं ले चुकी हूँ और अब मैं इसे अपने पूरे फेस पे अप्लाई करूंगी और थोड़ा हम इस फेस पेक को थोड़ा मोटा रहने देंगे बहुत जादा इस फेस पेक को आप पतला नहीं बनाएंगे इसे मोटा रहने देना है तो इसलिए थोड़ी सी ये ठिक लगेगी अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक किया करिए कि आप लोगों के लाइक से हमें बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग वीडियो को लाइक करते हैं ऑर अगर अभी तक आपने में चैनल को सब्स्क्राइब नहीं किया है then तो प्लीज में चैनल को सब्स्क्राइब कर साथी बैल आइकन को ज्रूब प्रेस करियेगा तक किसी भी आने वाले ने वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिल पाए यह देखिए फ्रेंड्स यह मैं पैक लगा चुकी हूँ अब इस फेस पैक को हमें 15 मिनट्स तक रखना है 15 मिनट्स के बाद मैं इसे वाश कर लूँगी डायरेक्ट तो फ्रेंड्स मेरा यह 15 मिनट्स हो चुका है मुझे इस पैक को लगाए हुए अब मैं इस फेस पैक को वाश कर लूँगी तो मैं मिलती हूँ आप लोग को वाश करने के बाद देखिए मैं अपने फेस को अच्छे से वाश कर ली हूँ अब हम एक टावल लेंगे उस तावल की यूज नहीं पड़ेगी क्योंकि हमारे जो दही में होता है वह हल्की मोस्टाइजर होती है अब हम इसे ऐसे छोड़ देंगे आप लोग देखिए फेस पे अच्छी सी आपको एक गलो दिखेएगी अगर आप कंटिनीव उच करते हैं तो और फ्रेंड्स मेरा यह वीडि में कुछ इंटरेशनी टोपिक के साथ तब तक के लिए बार बार और टेक केर